चंद्रशेखर लोगों को भड़काता है। अगर हक की आवाज उठाना भड़काना है तो गर्व से कहता हूं कि बागी हूं मैं। अगर हक की आवाज उठाना भड़काना होता है तो मैं गर्व से कहता हूं बागी हूं मैं। और वचन देता हूं कौम के लोगों, समाज के लोगों को कि एक नारा मैंने लिखा था, वो 21वीं सदी का नारा है, ना झुकूंगा, ना बिकूंगा, ना रुकूंगा। ऐसा नोट नहीं बना जो आपके भाई को खरीद ले। पूरी ईमानदारी से साहब के सपने के लिए, पूरी ईमानदारी से बाबा साहब के सपने के लिए अपनी आखिरी सांस तक कुर्बान